एक नई कार लेना सबका सपना होता है, पर सवाल यह है कि फुल पेमेंट करें या लोन ले। अब फुल पेमेंट करेंगे तो लगता है सब कुछ सॉर्टेड है, लेकिन हियर्स अ रियलिटी चेक। सेविंग्स में अननेसेसरी प्रेशर आ जाएगा और इमरजेंसी में फंड्स की जरूरत पड़ सकती है। इन्वेस्टमेंट का पोटेंशियल मिस हो जाएगा, पैसे ग्रो होने की जगह कार में ब्लॉक हो जाएंगे। और अगर एक ही बार में बड़ा खर्चा करोगे तो पूरी फाइनेंशियल प्लानिंग इंपैक्ट हो सकती है। बट अब बात करते हैं लोन की। सेविंग सेफ रखो ताकि अगर इमरजेंसी आए तो नो टेंशन। छोटी छोटी ईएमआईज मतलब स्ट्रेस फ्री फाइनेंसिंग। क्रेडिट स्कोर भी इंप्रूव करेगा ताकि अगर आपको फ्यूचर में कभी भी लोन लेने की जरूरत पड़ी तो अप्रूवल लेने में काफी हेल्प हो जाएगी। तो फिर फुल पेमेंट का प्रेशर लो या फिर लोन लेकर स्मार्ट चॉइस ऑप्ट करो। बजाज फाइनेंस के फ्लेक्सिबल कार लोन्स के साथ अब अपनी सपनों की कार अपने घर लाओ, वो भी बिना फाइनेंशियल स्ट्रेस के। और ऐसे ही स्मार्ट फाइनेंशियल टिप्स के लिए फॉलो करते रहो बजाज फिनसर्व।